हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। एंड आप लोगों को मैं दिखाती हूँ, अभी मैं पीने वाली थी, एक सिरप बनाई हूँ और सभी मर्ज की दवा है ये, तो मैं दिखाती हूँ। तो सबसे पहले जो मैं ये सिरप बनाई हूँ, तो इसको पहले हम छान लेंगे और दिखाते हैं, तो बने रहिए वीडियो में। तो मैं इसे छान लूँगी, तो देखिए बने रहिए वीडियो में। तो ये रहा ये सिरप का मटेरियल और ये मैं छान लेती हूँ इस तरह से। कलर देखिए इसका। इसे मैं छान ली, ये देखिए इतना सारा। और इसमें क्या क्या मटेरियल मिलाई हूँ वो मैं दिखाती हूँ। यहाँ देखिए, तो सबसे पहले ये है गिलोय। सभी को जानते हैं, कोरोना समय से ही यूज हो रहा है। तो ये गिलोय है, इसे मैं कुछ कर यहाँ डालती हूँ। ये है, और थोड़ी सी ये नीम का पत्ता और पत्ती है जो गल गया, सेंधवार पत्ता है। और ये है अमरूद का पत्ता, अमरूद। और कुछ पत्ता मैं डाली हूँ, हर सिंगार। एक ये होता है, फूल होता है हर सिंगार, और उसका पत्ता मैं ले लूँगी। तो इतना सारा सामग्री का ये सिरप बना हुआ है, और इसे खाली पेट में सुबह सुबह पीने से बहुत ही अच्छा होता है। तो ये रहा, और आप लोगों के सामने मैं पी कर दिखाती हूँ। और ये सभी बीपी और शुगर का बहुत ही अच्छा दवा है, और आपने सुना होगा कोरोना के समय से ही ये यूज हो रहा है। तो ये देखिए, कड़वा है लेकिन दवा है, तो हम पी सकते हैं। कड़वा है लेकिन पीना पड़ेगा, पेट के लिए, शरीर के लिए।